So bachon, we'll start with a new topic, and the name of topic is what beta? टॉपिक का नाम है सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट. ठीक है. CS फाउंडेशन के एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है ये, और जहां तक मेरा मानना है 10 मार्क्स के MCQ यहां से आएंगे. कितने मार्क्स से बच्चों? यू विल बी आस्क्ड MCQ for 10 marks from this chapter. ठीक है. Now please listen. बच्चों अब ये एक्चुअली सेल्स का मतलब क्या होता है? सबसे पहले मुझे ये बताइए, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ द टर्म सेल्स? सेल्स का मतलब बच्चों सीधी सीधी बात है, बेचना. और जब मैं कोई चीज बेचता हूं, आप कोई चीज खरीदते हैं, तो डेफिनेटली मैं आपको उस चीज में क्या बनाता हूं? आई मेक यू ओनर. आई मेक यू ओनर. सो हमेशा याद रखिए, सेल का मतलब हो गया क्या बच्चों? वेरी नाइस. ट्रांसफर ऑफ ओनरशिप. ऑफ मतलब का. नाउ व्हाट इज द मीनिंग ऑफ गुड्स? सेल ऑफ गुड्स एक्ट में गुड्स शब्द को भी डिफाइन किया गया है. सो व्हाट इज द मीनिंग ऑफ गुड्स? ध्यान से देखना. एवरी मूवेबल प्रॉपर्टी, every movable property including shares, ship, including shares, ship, goodwill, but does not include नहीं, हाँ, करेंसी नोट या करेंसी एंड एक्शनेबल क्लेम. अच्छा, प्लस ग्रास, ग्रोइंग क्रॉप्स और स्टैंडिंग टिम्बर. स्टैंडिंग टिम्बर मतलब वो जो जब घर बनता है तो उसके सपोर्ट के लिए हम लोग लकड़ी बल्लियां बोलते हैं. क्या बोलते हैं? लकड़ी की बल्लियों को यूज करते हैं सपोर्ट देने के लिए. उसको क्या बोलते हैं? स्टैंडिंग टिम्बर. सो यहां से घास, उसके बाद क्या है? ग्रोइंग क्रॉप्स, बढ़ती हुई फसलें, बढ़ती हुई, और यस, कंस्ट्रक्शन को सपोर्ट करने वाले बंबूज, लकड़ियां. ये तीनों भी मूवेबल प्रॉपर्टी हैं. लेकिन कब? जब इनको जमीन से क्या कर दिया गया है? अलग कर दिया गया. व्हेन दीज हैव बीन सेपरेटेड फ्रॉम द लैंड. इज दैट क्लियर टू एवरीवन बच्चों? सो सेल ऑफ गुड्स एक्ट क्यों बनाया गया? अच्छा, सबसे पहले बता दूं, सेल ऑफ गुड्स एक्ट पहले कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का ही पार्ट था. किसका पार्ट था? और इसको बाद में कॉन्ट्रैक्ट एक्ट से क्या कर दिया गया? सेपरेट कर दिया गया, अलग कर दिया गया. तो बच्चों नाउ, तो बच्चों सेल ऑफ गुड्स एक्ट किस लिए बनाया गया? अब तीनों को मिला दो. और एक्ट कब का है बच्चों? 1930 का है. सो सेल ऑफ गुड्स एक्ट सिर्फ इसलिए बनाया गया है कि जो लोग गुड्स खरीदते हैं, जो लोग क्या करते हैं? गुड्स खरीदते हैं, उनको सामान मिलना चाहिए. और जो लोग गुड्स खरीदते हैं उनको वही सामान मिलना चाहिए जो उन्होंने खरीदा है. बायर्स के साथ चीटिंग होनी नहीं चाहिए. ये भी किसका मकसद है? और दूसरा, जिन लोगों ने खरीदने और बेचने का प्रॉमिस किया है, जिन लोगों ने खरीदने और बेचने का क्या किया है? प्रॉमिस किया है, उनको क्या मिलनी चाहिए? उनको गुड्स मिलने चाहिए, उनको राइट्स मिलने चाहिए. ठीक है. और मेनली ये लॉ इंश्योर करता है कि जिसने गुड्स खरीदे हैं ही गेट्स द ओनरशिप. मेनली ये लॉ क्या इंश्योर करता है? कि जिस व्यक्ति ने क्या खरीदे हैं, द वन हु हैज बॉट द गुड्स, द वन हु हैज बॉट द गुड्स मस्ट गेट व्हाट? मस्ट गेट द ओनरशिप. इज एवरीवन क्लियर? तो ये एक्ट क्यों बनाया गया है? ओनरशिप छीनने के लिए या ओनरशिप देने के लिए? और किसको प्रोटेक्ट करने के लिए? सेलर को या बायर को? सेलर और बायर दोनों के ऊपर फोकस है, बट बायर को कहीं ना कहीं हम प्रोटेक्ट करने की कोशिश करेंगे. और ये एक्ट इमूवेबल प्रॉपर्टी से डील करता है या मूवेबल प्रॉपर्टी से डील करता है? और मूवेबल प्रॉपर्टी को इस कानून के अंदर किस नाम से रेफर किया गया है?
गुड्स के नाम से। किसके नाम से? गुड्स के नाम से हमने मूवेबल प्रॉपर्टी को इस एक्ट के अंदर रेफर किया। ठीक है, चलिए देखते हैं। द वर्ड सेल मीन्स व्हाट बेटा? ट्रांसफरिंग ऑफ व्हाट? ओनरशिप इन द गुड्स। The Sale of Goods Act deal with transfer of ownership in movable property. It was the part of which act बच्चों? Before becoming a separate act. और ये कहाँ पे था? इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के चैप्टर 7 में। चैप्टर 7 में था। The act was approved by the parliament on 15th March 1930. बट भारत में कब लागू हुआ ये? 1 जुलाई से। पार्लियामेंट मतलब अपना पार्लियामेंट या ब्रिटिश इंडिया पार्लियामेंट? ब्रिटिश इंडिया पार्लियामेंट ना, मतलब पार्लियामेंट इंडिया का था बट उसके ऊपर कंट्रोल किसका था? ब्रिटिशर्स का था। तो 15 मार्च को उन्होंने अप्रूव किया पार्लियामेंट में, बट राष्ट्रपति का जो या फिर जो उनके लॉर्ड थे उनका परमिशन कब मिला? 1 जुलाई 1930। नाउ विल सी सम ऑफ द इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस। नाउ विल सी व्हाट बेटा? नाउ विल सी सम ऑफ द इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस अंडर विच एक्ट बच्चों? Under Sale of Goods Act, now we would see some of the important definitions. सबसे पहले कौन सी definition है? Who is buyer? The one who buys or agrees to buy. अगर मैं कोई सामान खरीदता हूं या फिर मैं सामान खरीदने के लिए क्या करता हूं? अग्री करता हूं। कौन हूं मैं? Who is the seller? The one who sells or agrees to sell. A buyer is the person who buys or agrees to buy. Seller is the person who sells or agrees to sell goods. Every kind of movable property, including what beta? Stock. Stock मतलब shares, huh? Growing crops, if they are agreed to be severed from the land before contract of sale. However, good does not include money and money मतलब कौन सा? करेंसी मतलब जो अभी चल रहा है, जो अभी लीगल टेंडर है। मतलब फॉर एग्जांपल 100 रुपए का नोट अगर मेरे पास है तो वो गुड्स नहीं है बच्चों। क्यों बच्चों? गुड्स में, नोट में ओनरशिप जाती है क्या? नोट में ओनरशिप थोड़ी जाती बच्चों। नोट आपके पास है, आपके पास नहीं है। नोट एक बेसिस है जिसके आधार पे तुम दूसरे गुड्स खरीदते हो। आर यू गेटिंग माय पॉइंट? तो करेंसी नोट जो है वो क्या नहीं है बच्चों? गुड्स नहीं है। Is that clear? चलें। Now, actionable claim क्या होता है? लिखा है नीचे देखो। एक्शनेबल क्लेम का मतलब होता है राइट टू अप्रोच द कोर्ट। क्या रिकवर करने के लिए? फॉर रिकवरिंग, टू रिकवर व्हाट? अनसिक्योर्ड डेट। कौन सा डेट? अनसिक्योर्ड डेट। तो फॉर एग्जाम्पल मैं आपसे बहुत सिंपल से एग्जाम्पल देता हूं। मैंने आपको कोचिंग क्लास पढ़ाया, आपने मेरे यहाँ पढ़ा, क्लास सिलेबस खत्म हो गया, बट आपका 10,000 रुपए बाकी है देना। यू स्टिल ओ हाउ मच? यू स्टिल ओ 10,000 रुपीज। यू स्टिल ओ हाउ मच रुपीज? 10,000 रुपए आपने अभी भी पे करना है आईकेन को। तो वो सिक्योर्ड है अनसिक्योर्ड है? अगर आपने 10,000 रुपए पे नहीं किया तो हम आपका कुछ कर नहीं सकते। तो हमारे पास एक ही रेमेडी है, क्या? अगर आप हमारा 10,000 रुपए नहीं देंगे तो वी हैव ओनली वन रेमेडी। एंड व्हाट इज दैट रेमेडी? वी कैन ओनली अप्रोच द कोर्ट। हम सिर्फ कहां जा सकते हैं? हम सिर्फ और सिर्फ कोर्ट जा सकते हैं। Is that clear to every one of you? We have only one remedy. And what is that remedy? We can just approach the court. Is that clear? चलिए। और एक्शनेबल क्लेम किसके अंदर कवर्ड है? एक्शनेबल क्लेम्स आर कवर्ड अंडर ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टीज एक्ट 1882. Is that clear? चलिए बच्चों। तो एक्शनेबल क्लेम मूवेबल प्रॉपर्टी है, इमूवेबल प्रॉपर्टी है? मूवेबल तो नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि सेल ऑफ गुड्स में, एक्ट में गुड्स की जो डेफिनेशन है उससे क्लियरली उन्होंने हटा दिया है। किसको हटा दिया है? एक्शनेबल क्लेम को क्लियरली गुड्स की डेफिनेशन से हटा दिया है। हाँ या ना? तो अगर एक्शनेबल क्लेम कहां पे कवर्ड है, डिफाइन कहां पे? सेक्शन 131 ऑफ विच एक्ट बच्चों?
ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट के सेक्शन 131 में एक्शनेबल क्लेम के बारे में चर्चा है। ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट कौन सा लॉ है? मूवेबल प्रॉपर्टी से रिलेटेड लॉ है या इमूवेबल प्रॉपर्टी से रिलेटेड लॉ है? इमूवेबल प्रॉपर्टी से। सो ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट कौन सा एक्ट बच्चों? ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट विच डील्स विद विच प्रॉपर्टीज बच्चों? विच डील्स विद immovable properties, which deals with what beta? Immovable properties, covers the concept of actionable claim and hence actionable claims क्या है? Immovable properties हैं, immovable rights हैं, तो इसलिए वो goods की definition में नहीं आएंगे। Is everyone with me? चलिए बच्चों आगे बढ़ जाएंगे। Now अब बच्चों मुझे एक चीज बताइए, सेल ऑफ गुड्स एक्ट किसके ऊपर एप्लीकेबल होता है? हाँ बच्चों, कैन आई से सेल ऑफ गुड्स एक्ट applies on goods? हाँ या ना? अरे हाँ या ना बच्चों? Can we have a look over different kinds of goods? अलग अलग टाइप के गुड्स जिनके ऊपर क्या अप्लाई होता है? सेल ऑफ गुड्स एक्ट अप्लाई होता है। सबसे पहला टाइप जो है उसको मैं बोलता हूं, कौन से गुड्स बच्चों? ना व्हाट इज दिस एग्जिस्टिंग गुड? कुछ नहीं बच्चों, मैं दुकान गया, दुकानदार के पास एक डेयरी मिल्क थी, मैंने दुकानदार से कहा कि भैया आई वांट टू बाय दिस, मुझे डेयरी मिल्क खरीदनी है। दुकानदार ने मुझे कहा कोई दिक्कत नहीं है, उसने डेयरी मिल्क निकाला मेरे हाथ में रख दिया। क्या है वो? एग्जिस्टिंग गुड का मतलब ऐसे गुड्स जो किसके पास अवेलेबल थे? सेलर के पास अवेलेबल थे। कब थे? वेरी नाइस, एट द टाइम व्हेन कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल। कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल का मतलब क्या हो गया? नहीं, कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल का मतलब क्या हो गया? मैं दुकान गया, मैंने बोला आई वॉन्ट टू बाय दैट चॉकलेट, मैंने ऑफर दिया, दुकानदार ने कहा यस सर आई वुड सेल द चॉकलेट। उसने मेरा ऑफर क्या किया? मैंने बाय कहा था तो पैसों के अगेंस्ट बाय कर रहा था मैं, तो मैंने उसको क्या कंसीडरेशन दिया? चॉकलेट के अगेंस्ट मैंने क्या दिए? पैसे दिए। उसने मेरे को पैसों के अगेंस्ट क्या दिया? चॉकलेट दिया। दोनों पार्टीज के लिए कंसीडरेशन है, मुझे चॉकलेट मिल रहा है, दुकानदार को पैसे मिल रहे हैं, हाँ या ना? उसके बाद कंसीडरेशन है, जो हम कर रहे हैं वो लीगल भी है। तो एक ऐसा अग्रीमेंट, ऐसा प्रॉमिस जिसको कौन सपोर्ट करता है? लॉ। क्या बन गया वो? कॉन्ट्रैक्ट। तो दुकान में जब मैं जाके ऑफर देता हूं ना कि मुझे वो चॉकलेट खरीदना है और दुकानदार मेरा ऑफर क्या कर ले? एक्सेप्ट कर ले, हमारे बीच में क्या बन गया? कॉन्ट्रैक्ट। इज एवरीवन विथ मी? श्योर ऋषभ? चलिए बेटा, स्वप्निल क्लियर है बेटा? पक्का? चलिए नाउ, सो एग्जिस्टिंग गुड्स का मतलब ऐसे गुड्स जो सेलर के पास अवेलेबल है। कब अवेलेबल है? एट द टाइम ऑफ सेल। बी, स्पेसिफिक गुड्स। व्हाट इज स्पेसिफिक गुड्स? आप दुकान जाके क्या करते हो? You identify, you specify, I want that pen, I want that pencil, I want to buy a dairy milk chocolate। तो कौन सा गुड्स हो गया? स्पेसिफिक गुड्स कौन से हो गए? The goods that are specified कि मुझे वो चाहिए बाय सेलर। कब? कॉन्ट्रैक्ट के टाइम पे, कॉन्ट्रैक्ट के पहले या कॉन्ट्रैक्ट के बाद? कॉन्ट्रैक्ट के टाइम पे ही ना। आई जब डेयरी मिल्क खरीदना तभी बताओगे ना कि मैं भैया मैं शाम को डेयरी मिल्क खरीदने आऊंगी। ओके, शाम को है ना। सो बच्चों, जो आप स्पेसिफाई करते हैं, कब स्पेसिफाई करते हैं? एट द टाइम ऑफ सेल। दोज गुड्स आर कॉल्ड एज व्हाट बेटा? स्पेसिफिक गुड्स। इज दैट क्लियर? अरे हाँ या नो? ओके, नेक्स्ट है असर्टेन्ड गुड्स। अब आपने अपनी डेयरी मिल्क खरीद ली, स्पेसिफाई करने के बाद आपने क्या कर लिया? अपना डेयरी मिल्क खरीद लिया। खरीदने के बाद उसने सामने रख दिया, डेयरी मिल्क आपके पास रख दिया। आप क्या करोगे? इसको वहीं छोड़ दोगे या उठाओगे? राधा जी क्या करेंगे? खाएंगे। ठीक है, सो व्हाट वी विल डू, विल पिक इट अप, विल हैव इट, या फिर विल कीप इट इन आवर पॉकेट, या फिर हम कुछ तो ऐसा करेंगे जिससे सेलर को समझ में आ जाए कि हमने उस गुड्स को अपना लिया है। यस और नो? सो सर्टेन गुड्स कब होगा? आफ्टर कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल।
बायर क्या कर रहा है, गुड्स को क्या कर रहा है, सेपरेट कर रहा है। कौन से गुड्स से, जो वहां पे गुड्स रखे हुए हैं ना सेलर की दुकान में, उससे जो गुड्स सेपरेट कर रहा है वो कौन से गुड्स हैं, असर्टेन गुड्स। उसके बाद डी, अनअसर्टेन गुड्स। अरे बाबा रे बाबा, मैं दुकान गया, दुकान में 10,000 टीवियां थी, क्या है, मुझे पता ही नहीं, मैं कंफ्यूज हूं यार, कौन सी टीवी खरीदूं, ब्लैक वाली खरीदूं, व्हाइट वाली खरीदूं, पतली वाली खरीदूं, स्क्रीन एलईडी खरीदूं, एलसीडी खरीदूं, हाई डेफिनेशन खरीदूं, लो डेफिनेशन खरीदूं, इंटरनेट खरीदूं, स्मार्ट खरीदूं, कौन सी खरीदूं, आई डोंट नो। तो पूरे गुड्स मेरे लिए क्या है, अनसर्टेन है। ये सुनो बच्चों, जब मैं वर वधु मेलावा गया था, पता है आपको वर वधु मेलावा, परिचय सम्मेलन, तो बच्चों वहां पे ऐसी भर भर की लड़कियां आई थी, मैं परेशान हो गया था, ये वाली भी अच्छी लग रही है, ये भी अच्छी लग रही है, ये भी अच्छी लग रही है, क्या करने का। मैंने अपना बायोडाटा में इनकम डाला था साल का 1 करोड़, तो मेरे पास चॉइस था, मेरी शक्ल को इग्नोर कर दिया था लोग, 1 करोड़, 1 करोड़, मैंने बोला यस, कम लिखा है। गेटिंग माई पॉइंट। सो वो सब गुड्स जो मेरे लिए थे वो सब क्या थे, मेरे को समझ ही नहीं आ रहा था मेरे को क्या चाहिए, ये सुनो। तो ऐसे गुड्स विच आर नीदर असर्टेन नॉर, ना आपने उनको अभी तक आइडेंटिफाई किया है, ना आपको समझाया कि कौन से, मतलब आपने पहले तो आइडेंटिफाई भी नहीं किया और उनको सेपरेट भी रखा नहीं, क्यों नहीं रखा, क्योंकि आपको पता ही नहीं कि आपको खरीदना क्या है। तो वो गुड्स कौन से हो गए, अनअसर्टेन गुड्स, फ्यूचर गुड्स। कुछ नहीं बचा, बहुत सिंपल है। मैं दुकान में गया, मैंने सर से कहा कि डेयरी मिल्क है 50 रुपए वाली, दुकानदार बोलता कल आएगी, जो अभी किसके पास अवेलेबल नहीं है, सेलर के पास जो गुड्स अवेलेबल नहीं है, कब अवेलेबल नहीं है, एट द टाइम ऑफ कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल। और कब आएंगे इसके पास, आज या फ्यूचर में। कौन से गुड्स हो जाते हैं वो, फ्यूचर गुड्स। यफ, कॉन्टिजेंट गुड्स। कौन से गुड्स, ना व्हाट इज कॉन्टिजेंट गुड्स, कॉन्टिजेंट गुड्स का मतलब क्या है, एग्जैक्टली फॉर एग्जाम्पल ऐसे गुड्स, अच्छा कॉन्टिजेंट और गुड्स और फ्यूचर गुड्स एक जैसे हैं। ऐसे गुड्स जो अभी सेलर के पास है या नहीं है, लेकिन जिनका सेलर के पास आना निश्चित है या नहीं है, निश्चित नहीं। ऐसे गुड्स जो सेलर के पास फ्यूचर में आ भी सकते हैं या नहीं भी आ सकते। तो सौम्य ने कहा कि सर मुझे परफ्यूम चाहिए, क्या चाहिए, आई नीड अ गैलेक्सी परफ्यूम। गैलेक्सी परफ्यूम अभी यूएस की में शिप में निकला है, किस में निकला है, अब शिप का शोर पे आना, मुंबई पोर्ट पे आना निश्चित है या अनिश्चित है, अनिश्चित है। तो मैंने इसको बोला कि 3 महीने के बाद गैलेक्सी परफ्यूम आएगा अपने पास, जब शिप यूएस से कहां पहुंच जाएगा, इंडिया पहुंच जाएगा। तो अरे तो वो गुड्स कौन सा है, कॉन्टिजेंट गुड्स है। इज दैट क्लियर टू एवरी वन ऑफ यू। सो दीज आर व्हाट बेटा, these are what beta, different types of goods that we would be covering under which act, under sale of goods act। पहला कौन सा goods है, the goods are which are present with the seller at the time of sale are known as what beta, existing goods, a pen, pencil। next कौन से goods है, the goods which are neither agreed nor identified, आपको पता ही नहीं कौन सा खरीदना है। स्पेसिफिक गुड्स, द गुड्स विच आर आइडेंटिफाइड एंड अग्रीड, आपने आइडेंटिफाई कर लिया और आप अग्री भी हो गए दैट यू विल बी बाइंग, स्पेसिफाई भी कर दिया, कौन से गुड्स हैं वो, स्पेसिफिक। द गुड्स आर विच आर आइडेंटिफाइड, पता कर लिया है और उसको कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल होने के बाद बाद में बाजू में भी रख दिया कि मैं इसको लेके जाऊंगा, दैट इज व्हाट बेटा, स्पेसिफिक असर्टेन गुड्स। The goods which are to be manufactured or produced by seller, कब बच्चों, आज या फ्यूचर में, उसको कौन से गुड्स बोलते हैं, फ्यूचर गुड्स। contingent goods, the goods availability of which depends upon what बेटा,
हैपनिंग और नॉन हैपनिंग ऑफ व्हाट बेटा? फ्यूचर अनसर्टेन इवेंट इज नोन एज विच गुड्स बच्चों? कॉन्टिजेंट गुड्स। फ्यूचर और कॉन्टिजेंट लगभग क्या होते हैं? क्योंकि जो गुड्स आपके पास फ्यूचर में आने वाला है वो भी निश्चित नहीं है ना कि आ ही जाएगा। कॉन्टिजेंट गुड का भी सेम है, वो भी निश्चित नहीं है कि वो आपके पास आ ही जाएगा। इज दैट क्लियर टू एवरी वन ऑफ यू बच्चों? चले नेक्स्ट डेफिनेशन किसका है बच्चों? सेक्शन 2 सबसेक्शन 2, व्हाट इज दैट? व्हाट इज डिलीवरी? मैं यहां पे लिखूंगा ओनरशिप और यहां लिखूंगा मैं पोजीशन। यहां पे मैं लिखूंगा डिलीवरी और यहां पे मैं लिखूंगा ट्रांसफर। मैच द कॉलम्स। ओनरशिप होती है ट्रांसफर और पोजीशन होता है। इज दैट क्लियर? सो व्हाट इज डिलीवरी? बच्चों ये एक प्रोसेस है जिसके थ्रू क्या होता है? प्रोसेस through which possession of goods is given to the buyer. possession मतलब गुड्स को अपने पास रखने का अधिकार, गुड्स का फिजिकल प्रेजेंस, गुड्स का, जैसे ये ग्लास का ओनर कोई और है बट ये मेरे हाथ में है, तो इसका पोजीशन किसके पास है बच्चों? मेरे पास है। कई चीजें ऐसी हैं जिसका ओनर मैं हूं बट मेरे पास पोजीशन नहीं है। सो बच्चों ध्यान से देखिए, सो थ्रू द प्रोसेस ऑफ डिलीवरी व्हाट यू गेट? थ्रू द प्रोसेस ऑफ डिलीवरी आप एसी खरीद लेते हैं विजय सेल्स में जाकर, विजय सेल्स में जाके आप क्या खरीद लेते हैं? बट आपको पोजीशन इमीडिएटली मिलता है या विजय सेल की गाड़ी आती बाद में 3 घंटे के बाद गाड़ी आती है, तो पोजीशन आपको तब मिलता है। सो व्हाट इज द मीनिंग ऑफ डिलीवरी? इट मींस व्हाट बेटा? ट्रांसफर ऑफ व्हाट? फिजिकल पोजीशन ऑफ द गुड्स बाय द सेलर टू द बायर इज नोन एज व्हाट बेटा? इसको हम क्या बोलते हैं? डिलीवरी। क्या बोलते हैं बच्चों? डिलीवरी। काइंड्स ऑफ डिलीवरी। सबसे पहला कौन सा डिलीवरी है? द वेरी फर्स्ट डिलीवरी इज एक्चुअल डिलीवरी। ये एक सामान है, स्वप्निल ने मेरे यहां से ये बैग खरीदा और मैंने ये स्वप्निल को कैश दे दिया। कौन सी डिलीवरी है? एक्चुअली गया, एक्चुअली गया, एक्चुअली गुड्स मूव किए, एक्चुअली गुड्स क्या किए? मूव किए। विच डिलीवरी इज दैट? सो व्हाट इज एक्चुअल डिलीवरी? ट्रांसफर ऑफ गुड्स फ्रॉम सेलर टू बायर। गुड्स जो होते हैं वो एक्चुअली में क्या होते हैं? गुड्स एक्चुअली में ट्रांसफर होते हैं। कहां से कहां ट्रांसफर होते हैं? सेलर से बायर की तरफ। गुड्स एक्चुअली मूव होते हैं। गुड्स एक्चुअली क्या होते हैं? मोबाइल नहीं, गुड्स एक्चुअली क्या होते हैं? नहीं है? वेरी गुड। गुड्स एक्चुअली क्या होते हैं? मूव होते हैं। कहां से कहां मूव होते हैं? सेलर से बायर की तरफ। इज दैट क्लियर? नेक्स्ट कौन सी डिलीवरी है? नेक्स्ट कौन सी डिलीवरी बच्चों? कंस्ट्रक्टिव। अब जब मैं तुमको इतने अच्छे से एग्जांपल देके बता रहा हूं कि गुड्स एक्चुअली मूव होते हैं, वो एक्चुअल डिलीवरी है। कंस्ट्रक्टिव का मतलब होता है माना हुआ। गुड्स डिलीवर नहीं होते फिर भी डिलीवरी हो जाती है। हाय मेरा दिल चुरा के ले गया, चुराने वाला मेरा कातिल। दिल वहीं है, वहीं धड़क रहा है, लेकिन दिल चोरी हो गया है। ठीक है? सो व्हाट इज दैट? सो क्या है बच्चे? कंस्ट्रक्टिव। गुड्स की जगह चेंज। गुड्स उधर ही रखे हुए हैं जहां पे गुड्स रखे होते हैं, बट उसका पोजीशन क्या हो गया है? चेंज हो गया। गोडाउन है, इट इज अ गोडाउन। गोडाउन के अंदर बहुत सारा, गोडाउन के अंदर 100 बोरी सीमेंट है। क्या है? गोडाउन की चाबी मेरे पास है। गोडाउन की चाबी किसके पास है? मैं 100 बोरी सीमेंट का मालिक हूं। सौम्या बोलती दुष्यंत सर आई वांट टू बाय दैट 100 बैग्स ऑफ सीमेंट। सौम्या मुझे बोलती कि दुष्यंत सर आई वांट टू बाय 100 बैग्स ऑफ सीमेंट। मैंने कहा ले लो। खरीद ली, इसने मुझे पैसे दिए। गोडाउन की चाबी किसके पास थी? मेरे पास थी। मैंने गोडाउन की चाबी किसको दे दी?
मैंने गोडाउन की चाबी किसको दे दी? आई डिलीवर्ड द की ऑफ गोडाउन टू होम बच्चों? टू सौम्या। चलो और दूसरा एग्जाम्पल देता हूं, एक और, चलो ये भी ठीक है, ये चाबी से तुम थोड़ा कंफ्यूज होगा। आई गिव यू वन मोर वेरी सिंपल एग्जाम्पल। ये ग्लास मेरे पास था, 10 रुपए का ग्लास है, मेरी जेब में रखा है। सौम्य ने मुझसे खरीद लिया 10 रुपए में। सौम्य ने ग्लास मुझसे कितने में खरीद लिया? ग्लास अभी मेरे पास ही रखा हुआ है, पोजेशन किसके पास है ग्लास का? मेरे पास है, बट ओनरशिप किसके पास चली गई? सौम्य बोलती सर दुष्यंत सर मेरा ग्लास कब दोगे? मैंने बोला सौम्य तू टेंशन मत ले, तेरा ग्लास मेरे पास ही है, तू टेंशन ही मत ले, ये समझ ले कि ग्लास तेरे ही पास है। तो मैंने क्या बोला? मैंने एक्सेप्ट कर लिया ना सौम्य के सामने, क्या कि भले ही पोजीशन मेरे पास है बट तू ये मानना कि पोजीशन तेरे पास ही, मैं तेरे को 2 दिन के अंदर दे दूंगा। तो 2 दिन के बाद ग्लास मेरे घर से एक्चुअली मूव करेगा किसके घर पे? बट 2 दिन तक मैंने सौम्य को बता के ग्लास अपने पास रखा था, तो 2 दिन तक भले ही पोजीशन किसके पास था? मेरे पास था, बट क्या नहीं से 2 दिन तक ये लॉ ये मानता है कि कंस्ट्रक्टेड डिलीवरी ऑलरेडी हो चुकी है। किसको हो चुकी है? सौम्य को। लेकिन एक्चुअल डिलीवरी कब होगी? बट कंस्ट्रक्टेड डिलीवरी कब हो चुकी है? 2 दिन पहले ही। सेम वेयर हाउस के अंदर जो सामान था, मैंने इसको वेयर हाउस की क्या दे दी? चाबी दी। क्या हो गया? एक मान सकते हैं, क्या मान सकते हैं? कंस्ट्रक्टेड डिलीवरी। एग्जांपल, चेंज इन द ओनर ऑफ गुड्स विदाउट चेंज इन द, या फिर चेंज इन द पोजीशन ऑफ द गुड्स। पहले कोई और पोजीशन था, अब किसी और के पास पोजीशन होगा, लेकिन गुड्स की जगह चेंज नहीं होगी। सेलिंग ऑफ फुल्ली फर्निश्ड फ्लैट। इन दिस एग्जांपल देयर इज अ डीम्ड और कंस्ट्रक्टेड डिलीवरी ऑफ व्हाट बेटा? फुल्ली फर्निश्ड फ्लैट मेरा था, मैंने आपको भेज दिया, तो क्या हो गया? आपके पास डिलीवरी आ गई ना। कौन सी डिलीवरी आई? कंस्ट्रक्टिव डिलीवरी आ गई। किसकी? फ्लैट की। आपको कंस्ट्रक्टिव डिलीवरी मिल गई। नहीं, फ्लैट की डिलीवरी छोड़ दो, फ्लैट की ओनरशिप ट्रांसफर हुई, लेकिन फ्लैट के अंदर जो फर्नीचर था, क्या वो मैंने उठा के आपको दिया या आपको अपने आप मिल गया? फर्नीचर तो वहीं का वहीं था, बट डिलीवरी आपको हो गई ना। पहले उस फर्नीचर का मालिक मैं था, अब आप उस फर्नीचर के मालिक आप हो गए, लेकिन क्या फर्नीचर अपनी जगह से उठा? नहीं। कौन सी डिलीवरी है? एक्चुअल है कंस्ट्रक्टिव? कंस्ट्रक्टिव। इज दैट क्लियर? बस करें बच्चों?